नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो हमारे छोटे बच्चे होते हैं उनको जब सर्दी खांसी जुकाम हो जाता है, बच्चों के सीने पर जो है कफ जम जाता है, जिसकी वजह से बच्चों को सांस लेने में या फिर कह लीजिए दूध पीने में या कुछ भी खाने पीने में भी बहुत प्रॉब्लम होती है और बच्चा प्रॉपर तरीके से सो भी नहीं पाता है। तो इस केस में अगर आपका बच्चा 6 महीने से छोटा है तो भी, और अगर आपका बच्चा 6 महीने से बड़ा है तो भी, तो ये जो मैं आपको तरीका बताने वाली हूँ इसको आप दोनों ही तरीके के बच्चों पे अप्लाई कर सकते हैं। इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। यकीन मानिए, अगर आप ये चीज़ बच्चों के ऊपर अप्लाई करेंगे तो बच्चे को एक रात में काफ़ी आराम मिलेगा कफ से, और जिसको सर्दी खांसी जुकाम है उसमें भी। ठीक है, तो चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो इसके लिए आपको चाहिए होगा एक खाली बाउल। आप इस तरीके से कोई भी एक खाली बाउल ले लीजिए। ठीक है, जैसे जैसे बताऊंगी वैसे ही वैसे करिएगा, और बच्चों को कैसे अप्लाई करना है वो भी ध्यान सुनिएगा। ठीक है, तो आपको इस तरीके से बाउल लेना है और एक स्पून आपको क्या करना है, घी लेना है, देसी घी। ठीक है, तो मैं यहाँ पे जो है 1 स्पून जो है इस तरीके से, ये देखिए देसी घी मैंने ले लिया। तो ये देखिए मैंने जो यहाँ पे 1 चम्मच देसी घी ले लिया है। अब आपको क्या करना है, इस घी में मिल्ट हुआ घी लेना है आपको, जो जमा हुआ घी नहीं लेना है। इस घी में अब आपको क्या करना है मैं आपको बता देती हूँ, पूरा वीडियो देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। आपको जो है इतना थोड़ा और इससे थोड़ा सा कम इस तरीके से इसमें नमक मिलाना है। ठीक है, अब आपको क्या करना है, इसको अच्छी तरीके से इसमें मिक्स कर लेना है। देखिए अब आपको इस तरीके से इसको मिक्स कर लेना है। जब इसमें मिक्स हो जाए, मिल्ट हो जाए, उसके बाद आपको क्या करना है, इस बात को ध्यान से सुनिएगा। अब आपको क्या करना है, इस तरीके से जो नमक और घी का जो हमने पेस्ट सा बना लिया है, इसको आपको इस तरीके से लेना है। ये देखिए नमक आप देख रहे होंगे। अब आपको क्या करना है, बच्चे की चेस्ट पे जब बच्चा सो जाता है उसके बाद आपको बच्चे की चेस्ट पे इस तरीके से उसको अप्लाई करना है। ये देखिए आप देख पा रहे होंगे, इस तरीके से आपको बच्चे की चेस्ट पे अप्लाई कर देना है और अच्छी तरीके से उस मसाज कर दीजिए एक तरीके से, इस तरीके से पूरी चेस्ट पे उसके मसाज कर दीजिए। बच्चों की हथेलियों पे मसाज कर दीजिए, बच्चों के पैरों के तलवों पे मसाज कर दीजिए, जिससे कि बच्चों को कफ में काफ़ी रिलीफ मिलेगा। उसका जो कफ है वो बहुत जल्दी मिल्ट हो जाएगा और बच्चा इजीली सो भी पाएगा, सांस भी ले पाएगा, और जिसको खाने पीने में भी प्रॉब्लम होती है उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो आपको ये बच्चे के चेस्ट पे, तो आपको इस तरीके से इसका पेस्ट बना लेना है और बच्चे के सीने पर, बच्चे के पैरों के तलवों पर अच्छी तरीके से सोते टाइम बच्चों के मसाज करनी है। उसके बाद बच्चे को अच्छी तरीके से कवर करके सुला देना है। आप देखेंगे बच्चे को बहुत आराम मिलेगा। अगर ये वीडियो आपके लिए थोड़ा सा भी यूज़फुल है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक नमस्कार, थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।